ये अलार्म क्लॉक आपको अक्षय कुमार जी से भी पहले उठा देगी सुबह, चल झूठा। क्योंकि इसके अंदर एक स्पीकर लगा हुआ है। तो आज एक काम किया गया, इसका डे 2 और ये है जैक अलार्म क्लॉक। भाई वैसे हमें सुबह इतनी कुंभकर्ण जैसी नींद आती है कि उठने का मन ही नहीं करता, लेकिन इसमें 2 अलार्म सेट हो जाता है भाई, जो कि सारी नींद उड़ा देंगे। और ये इतनी सही लगती है कि इसे टेबल पे रख के भाई मजे से काम करो। और मोटिवेशन के लिए भाई इसके 5 वॉट के स्पीकर में मस्त गाने भी चल जाते हैं। फिर 1 लव लेटर की जगह 2 लव लेटर लिखोगे अपनी शोना बाबू को। इसका बैटरी बैकअप 8 घंटे का है। थोड़ा और ज्यादा होता तो भाई बढ़िया रहता है, लेकिन फिर भी ठीक है। व्हाइट कलर की वजह से भाई ये देखने में प्रीमियम तो लगती है। इसकी लिंक आपको डोरेमोन की पॉकेट में मिल जाएगी, जो कि मेरी बायो में, और डे 3 के लिए फॉलो कर लो।